कोई भी नहीं है, बहुत शानदार नज़र है। कोई वहाँ मैं बाइक को संभाल रहा था, वीडियो नहीं बना सका। बहुत बुरी किस्म की चढ़ाई थी, एकदम से बाइक मेरी बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं ये जो ऊपर से आए हुए हैं। नहीं, दरिया पे जाना इतना इजी नहीं है। ये जो पत्थर हैं ये नहीं जाना। तो ये जो रास्ता था ये आगे मॉडर्न लेक की तरफ निकलता था और ये रोड वैली की तरफ निकलता है। ये चढ़ाई है, ये जंगल है, ये वाला। ये भी एक मैदान है, यहाँ पे भी बैठते हैं, एंजॉय करते हैं लोग। बहुत खूबसूरत है क्योंकि चारों तरफ पहाड़ हैं। ये 7,000 बुलंदी पर है कलाम। तो ठंडा है। तो ये भी होटल है, यहाँ पर भी आप लोग अगर महंगे होटल वो पीछे हैं, अगर आप सस्ते लेना चाहते हैं तो इधर आ जाएं, इधर भी ज़रूर लिया करें। ये ये जो घर आपको नज़र आ रहे हैं ये भी कलाम में ही आते हैं। इस तरफ को जब निकलते हैं तो काफ़ी हद तक कलाम फैला हुआ है। तो ये व्यू देखें, कितना प्यारा व्यू है ये। नीचे दरिया बह रहा है और सामने पहाड़ है। ये देखें, ये जो ट्रैक है बिल्कुल ऑफ रोड है ये। और ये दरिया के बीच में है। ये दरिया ही है कि ये सारा दरिया है, उसके बीच में से इन्होंने रास्ता बनाया हुआ है। बंद करते वक्त बॉक्स ये बाहर आ गई थी और इसे ज़रा ना अच्छी तरह बंद कर लें क्योंकि ये डिस्टर्ब कर रही है। और ये गोप्रो की मैंने बैटरी चार्जर लगाई हुई है, अभी भी बाहर आई है। अब हुई है बंद। और जनाब ये था कलाम, ठीक है। और ये मुकामी लोग हैं, लोकल्स लोग हैं यहाँ के। तो हम इस तरफ को जाएंगे, उस रोड वैली की तरफ। और ये ऊंचे ऊंचे पहाड़
देखेंगे और आप लोगों को भी दिखाएंगे। और ये था कलाम। उम्मीद करते हैं आपको कलाम पसंद आया होगा और ये सीरीज़ भी पसंद आई होगी। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। तो जी, वो ऑफ रोड का पैच था वो ख़त्म हो गया। अब ये कारपेट रोड है। उतरोड़ वैली की तरफ जाते वक्त थोड़ा सा आता है पैच रोड, फिर इस तरह का साफ हो जाता है। ये दरिया है जी। ये फिर आ गया जी ऑफ रोड, लेकिन ये उसकी तरह का नहीं है। वो ज़रा ज़्यादा पत्थर थे उसमें, बस छोटा सा ही है। जब मॉडर्न लेक की तरफ जाते हैं तो वो पीसी हुई पड़ी है सारे रास्ते तक। ये है जी रोड वैली ब्लू वाटरफॉल। ब्लू वाटरफॉल चलते हैं। ओ यार, अच्छी खासी चढ़ाई है ये। ओह माशाल्लाह, क्या ब्रिज है जनाब। ब्लू वाटरफॉल का नीचे से ही रास्ता निकलता था जनाब। गलत आ चुका हूँ कि शायद आगे से निकलेगा। देखते हैं यहाँ से। आप लोग ये ब्रिज देखिए, नीचे दरिया बह रहा है। हाँ, वो पीछे से ही रास्ता निकलता था। यहाँ मतरोड वैली की तरफ जा रहे हैं। ब्लू वाटरफॉल देखते हैं पहले हम। ब्लू वाटरफॉल को कौन सा रास्ता जाएगा? देखते हैं यहाँ से। वो जो पैच मुझे नज़र आ रहा है ना, शायद वो जा रहा है ब्लू वाटरफॉल की तरफ। और ये कलाम था सारा। इनसे पूछते हैं ज़रा, फिर आपको बताते हैं। जी ये देखें, यहाँ से हम चढ़ाई चढ़ गए थे और ये साथ से रास्ता निकल रहा था बिल्कुल पास से। ये था, ये चढ़ाई ऊपर चढ़नी है तो त्रोड़ वैली की तरफ जाएंगे। अंद्राव लेक और जानशी मेडोज़ और ब्लू वाटरफॉल, ये रास्ता जाएगा। ये ब्रिज के साथ वाला। यहाँ से फिर नीचे ये ऊपर ब्रिज है लोहे का। और ये ऑफ रोड ही है। ये बहुत बड़े बड़े पत्थर ऊपर से नीचे आए हुए हैं। ये दरिया है और ये जो पैच है ना, ये बहुत बुरा पैच है। यहाँ पे 4x4 गाड़ियाँ चलती हैं। ये भाई पीछे की चढ़ाई थी थोड़ी सी, वहाँ मैं बाइक को संभाल रहा था, वीडियो नहीं बना सका। बहुत बुरी किस्म की चढ़ाई थी, एकदम से बाइक मेरी जो है वो पीछे को गई है। इस तरह का होना पैच तो ठीक है, लेकिन जो पत्थर आते हैं ना, वो बहुत बुरा किस्म का पैच होता है।
जैसे ये अब आ गए हैं पत्थर, यहाँ से बाइक चलती ही नहीं है बिल्कुल भी। बहुत जोर लग रहा है बाइक का। ये दरिया का व्यू चेक करें। और आगे पहाड़ों का भी व्यू चेक करें। बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं ये जो ऊपर से आए हुए हैं नीचे। वो ऊपर से बहुत ऊंचे पहाड़ हैं ये। और ये पहाड़ों में हमारी खड़ी है ऐसी बाइक। बहुत जोर लगा इसका पीछे से, अब इसको रेस्ट दिलवा रहा हूँ। और वो दरिया है, दरिया भी दिखाता हूँ आप। दरिया पे जाना इतना इजी नहीं है। ये जो पत्थर हैं ये नहीं जाने देंगे, आगे से आपको दिखाते हैं दरिया। चलें, रेस्ट दिलवा दी है बाइक को। और टूरिस्ट बिल्कुल भी नहीं है, इसीलिए यहाँ पे रश नहीं है। हाँ, लोग आते जाते रहते हैं। फिलहाल मैं अकेला हूँ, राइड कर रहा हूँ यहाँ पे। ये पैच है ना जो, इस तरह के पैच हैं जी कुछ। ये पुल है, लकड़ी का बनाया हुआ है। और ये नीचे से दरिया। अब तकरीबन 20-25 मिनट की ड्राइव के बाद हमें ना ये आबादी मिली है। अब इसका नाम का तो नहीं पता क्या है, तो कोई भी नहीं है। बहुत शानदार नज़र है। कोई इंसान गुजर रहा है, एक इंसान ज़्यादा नज़र आया और या मैं हूँ। और ये पानी आ रहा है जी। और जो ये पैच है ये कुछ इस तरह का ही है मेरे ख्याल से। यहाँ हमें नहीं मिलने वाली कारपेट रोड। इसी ये रोड है जो, ये पीसी डली हुई है, लेकिन ये मुसलसल चढ़ाई है। ऊपर से ऑफ रोड और ऊपर से चढ़ाई। और ये बहता हुआ दरिया और ऊपर आसमानों को छूती हुई चोटियाँ। ये चढ़ाई है जी भाई साहब, क्या चढ़ाई है ये। देखे कभी एक गेयर, क्योंकि क्लच पे नहीं लेके जाना मैं चाहता इसे। क्लच पे लेके जाऊंगा तो क्लच प्लेट्स को मसला बनेगा, इसलिए कभी फर्स्ट गियर और कभी दूसरा गियर लगाना पड़ता है। और इतना शुक्र था कि वो रोड ठीक था। अब इस तरह के रोड पे क्लच पकड़ना मजबूरी बन जाती है। पैच पे बहुत बुरा पैच है। चले खैर, अब आए हैं तो आप लोगों को ये लें जी, अब आए हैं तो आप लोगों को वीडियो तो बना के दिखानी है ना। ज़रा इसे
5 मिनट स्टे करवाते हैं और आप व्यू देखें। बहुत ऊंचे पहाड़ हैं ये, कोई भी नहीं है, मैं हूँ और ये मेरी बाइक है थी, और ये पहाड़ हैं और वो दरिया का साउंड, पानी का शोर जो बहता है। ये दरख्त भी बहुत ऊंचे हैं, पहाड़ों के साथ ये दरख्त भी बहुत ऊंचे हैं। जनाब, ब्लू वाटरफॉल जो है वो रास्ता मुझे एक बंदे मुकामी ने बताया कि वहाँ पे बाइक चला जाता है और रास्ता भी खुला है वहाँ का। और जो अंधराब लेक है वो रास्ता बंद है क्योंकि वहाँ पे बर्फ़ बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे नहीं जाया जाएगा। और वो थोड़ी दूर भी है यहाँ से, वहाँ भी जाएंगे इंशाल्लाह, लेकिन अभी नहीं, अभी तो बर्फ़ है क्योंकि वो आपको पहाड़ नज़र आ रहे होंगे, वो अंदराब लेक के ही हैं। समझ नहीं है इस बात की कि यार इस तरफ भी ये पीसी डाल देते, इस तरफ इन्होंने पीसी डाली हुई है और इस साइड पे नहीं डाली, और इतना ऑफ रोड था। ब्लू वाटरफॉल शायद आ चुके हैं हम। ये अंदराब लेक है जो पीसी पे चढ़ाते हैं पहले यार। हाँ, अंदराब लेक है जो वो उस पहाड़ों पे है क्योंकि वहाँ बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ी हुई है, रास्ता बंद है। और मेरा वहाँ का दिल था, वहाँ मैंने जाना था। मॉडर्न लेक नहीं मैं गया, मुझे अंदराब लेक जाना था। ये जानशी मेडोज़, ये कहाँ पे है जानशी मेडोज़, इसका तो कुछ पता नहीं है, या शायद यही लग रही है, यही है जानशी मेडोज़। ये सारी मेडोज़ ही हैं जहाँ पे हम फिर रहे हैं। जो मर्ज़ी नाम इनको दे दो जनाब, बहुत प्यारी जगह है माशाल्लाह से, बहुत प्यारी जगह है। ये मैदान है, ये देखें कितने खूबसूरत, और ये पहाड़ है, अंदराब लेक। अंदराब बहुत प्यारी लेक है ये, लेकिन आप लोगों को नज़र आ रही होगी वो पहाड़ों पे है, वो वहाँ बर्फ़ है। ये है जी ब्लू वाटरफॉल, ब्लू वाटरफॉल आए हैं हम। यहाँ पे भी कोई भी नहीं है, बंद है बिल्कुल। ये देखें जनाब, ये साइकिल लाइन है, ये सही है साइकिल लाइन, ये चलती है इस तरफ से
और वो वहाँ जाती है, दरिया क्रॉस कराती है ये। और ये है जी ब्लू वाटरफॉल। वो वहाँ नीचे एक गाड़ी खड़ी है, वो तो कुछ भी नहीं है। दिखाता हूँ आपको अच्छी तरह से। लेक की सतह समंदर से ऊंचाई 33,063 मीटर बुलंद है। और अंद्राव लेक को जो रास्ता जाता है वो ये जा रहा है। बहुत ऑफ रोड पैच है ये भी। और आगे जाके फिर थोड़ा ट्रैक करना पड़ता है। तो उस बर्फ़ की वजह से ना बंद है, वहाँ बर्फ़ है अभी। ये जून में जाके खुलेगा। वो बाइक खड़ी है हमारी। तो ये ब्लू वाटरफॉल है अभी का बड़ा मन था, लेकिन मैंने मुकामी लोगों से पूछा तो उन्होंने बताया कि वहाँ बर्फ़बारी है, जिसकी वजह से रास्ता जो बंद नहीं जाया जाएगा, क्योंकि बाइक मुझे बहुत पीछे खड़ी करनी पड़ेगी और फिर पैदल ट्रैक करना पड़ेगा। तो इस वजह से नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह क्लियर करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे। तो फ़िलहाल मैं पहुंचा हूँ। ये ब्लू वाटरफॉल है जो मेरे पीछे आप लोग देख रहे हैं। तो कोई भी नहीं है, टूरिज़्म का रश जो है बिल्कुल सीज़न नहीं है, जिस वजह से यहाँ पे कोई नहीं है। मैं हूँ और ये कुछ भेड़ बकरियाँ चर रही हैं। और वो जनाब हमारी बाइक खड़ी है। और ये पीछे मेरे जो है, ये सामने सॉरी, ये है जी ब्लू वाटरफॉल है ये। ठीक है, ये भी एक पॉइंट है। तो यहाँ पे भी लोग आते हैं, गाड़ियाँ आती हैं कलाम से। तो वो जितने में भी आपकी गाड़ी हो जाए। यहाँ पे जी ये सिचुएशन है, वो लड़का अकेला ही क्रिकेट खेल रहा है। और ये पता नहीं कि बैठने के लिए जगह है, बैठने के लिए नहीं है। ये इन्होंने साइकिल लाइन है ये जनाब साइकिल है। ये चलती है जी यहाँ से और वो वहाँ तक। ये जो हमारे नीचे है ब्लू वाटरफॉल है। तो ये भाई हमें एक मिले हैं। क्या नाम है भाई आपका? जुमा फकीर जुमा फ़कीर। ठीक, तो आप यहीं रहते हैं? लाए रहता है। ठीक ठीक। तो ये कारोबार वगैरह आप क्या करते हैं? कारोबार इधर कोई भेड़ बकरियां रखता है, गायें रखता है। ठीक ठीक। भेड़ बकरियां गायें, बकरियां गायें। तो इनको सेल करते हो? ठीक। वो सही गुजारा हो जाता है? गुजारा चलता है, चलो अल्लाह पाक। टाइम का गुजारा आपको चलता है, इस पर शुक्र है। ठीक। तो अंद्राब लेक है जो
वो बिल्कुल बंद है रास्ता, वहाँ नहीं बिल्कुल बंद है, हाँ, बिल्कुल बंद है। ग्लेशियर अभी ग्लेशियर ग्लेशियर तक जा सकते हैं। ग्लेशियर तक गाड़ी जा सकते हैं। ठीक ठीक ठीक। मोटरसाइकिल पर भी जाना है तो ग्लेशियर तक जाते हैं। मोटरसाइकिल भी ग्लेशियर तक जा सकते हैं। ठीक, चलें सर, बहुत शुक्रिया।